नमस्कार दोस्तों, मैं जोरावर सिंह स्वागत करता हूं आपका सरदारजी फार्म में। आज बहुत ही खूबसूरत हैवी पप्स रॉटवाइलर के हमारे पास अवेलेबल है। रॉटवाइलर जो कि गार्डिंग ब्रीड कह सकते हैं और फैमिलियर भी होता है। रॉटवाइलर के बारे में बहुत सारी अफवाहें चलती रहती है, खूंखार होता है, खतरनाक होता है, लेकिन होता कुछ नहीं क्योंकि हमने खुद पाला हुआ, मेरा पर्सनली एक्सपीरियंस है। पहले मैं रॉटवाइलर का भी ब्रीडर था, मैंने 8 से 10 रॉटवाइलर भी पाल के रख चुके हैं, तो ऐसी कोई समस्याएं आती नहीं है। आप गार्डिंग पर्पज से भी इसको ले सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए नंबर दिया, उन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। सरदारजी फार्म मतलब 100% प्योर। थैंक यू।